अरे भैया थोड़ा जगह दो ना, मेरे को भी चढ़ने दो ना, प्लीज हटो ना थोड़ा। अरे तो चढ़ो ना, मेरे बाप का ट्रेन थोड़ी है। अरे आपने भी टिकट लिया है, हम थोड़े ग्रुप वाले नहीं है, दादागिरी नहीं करते हम लोग। अरे एक काम करो, आप चढ़ो, मैं उतर जाता हूँ। हाँ, मैं नेक्स्ट ट्रेन पकड़ लूंगा। पक्का? अरे आप बैठो ना भाई। अरे नहीं आप बैठो, चलेगा। अरे नहीं यार, आप में एक ही बात है, आप बैठ जाओ। ए बोला ना बैठो, क्या दिमाग खराब कर रहे हो? बोल रहा हूँ ना, बैठो ना। अरे बाइक ना, मेरे को नहीं बैठ। बाइक यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर आने वाली गाड़ी आज प्लेटफॉर्म 3 पर ही आएगी। यहाँ इनकन्वीनियंस होता ही नहीं है। चलो भाई उतरो उतरो उतरो। अबे पहली बार आया क्या लोकल में? ट्रेन रुकने तो दे, ट्रेन रुकने के बाद उतरेगा ना। ट्रेन रुकने के बाद?